दिसंबर और जून के महीने में पेंशन अदालत लगाई जाती है। ये एक मंच उपलब्ध कराता है कि रिटायर्ड जो हमारे साथी हैं, जो पेंशनर्स हैं रेलवे के, उनके कुछ भी ग्रीवेंसेस हैं, कुछ प्रकरणों में यदि त्रुटियाँ हैं, तो वो अपना प्रतिवेदन देते हैं और उसकी जाँच की जाती है और जहाँ तक संभव हो, उनका निपटारा करने की कोशिश की जाती है ताकि जल्दी समाधान मिले और कम से कम मामले जो है फर्दर लिटिगेशन में जाएँ। करीब कितनी शिकायतें हैं आज? आज की पेंशन अदालत में कुल 23 रजिस्टर्ड शिकायतें थी। इसके अलावा 2 पेंशनर्स जो लास्ट मोमेंट पे ज्वाइन किए हैं, उन्होंने भी अपना प्रतिवेदन रखा है, कुछ दिक्कत बताई हैं। तो कुल मिला के 25 प्रकरण थे आज के एजेंडा में, इस प्रकार जो नए आए उनको मिला के। तो उनमें से करीब 22 शिकायतों का निपटारा हुआ है और 3 प्रकरण जो है, उस पे कुछ फर्दर रिकॉर्ड देख के कुछ विचार किया जाएगा और इनका भी जल्दी